अबे तू टीम अप भी कर लेगा फिर भी भैया तेरे हाथ में नहीं आएगा। भाई क्यों टीम अप कर रहे हो? तुम्हें पता नहीं है क्या इसके साथ कोई वीडियो नहीं बनाता है? क्यों इसकी वीडियो बनवा रहे हो? क्या हो गया राहुल भाई? अरे यार ये एक बंदा है, इसे टीम अप कर रहा है, इसकी वीडियो बनवा रहा है, इसे पता नहीं कि ये कौन है। जब पता चलेगा तब ये अफसोस करेगा। भाई सारे बंदे तुम्हारे जैसे नहीं होते जो कभी चाहते नहीं है कि कोई आगे बढ़े। अब देखना मेरी जब ये भूया की वीडियो बन जाएगी तब देखना मेरी वीडियो पे इतने लाइक सब्सक्राइब आएंगे तुम सब देखकर जल जाओगे। अबे भैया तो तू कर नहीं पाएगा, जीतेगा तो वही, तू देख लेना। भाई मैं ये कभी नहीं चाहता कि मैं जीतूं, हार जीत तो ऊपर वाले के हाथ में है। अगर मैं हार भी जाऊंगा तो मुझे कोई दुख नहीं होगा। जो देख रहे हैं वो मेरी वीडियो पे तब भी लाइक सब्सक्राइब करें।